आज से 30 साल के बाद अगर कोई आपसे पूछेगा ना कि आपने जितने भी पैसे कमाए हैं लाइफ में, जो भी आपकी सेविंग्स है, जितनी भी अचीवमेंट्स है बेसिकली, क्या वो सब कुछ गिव अप कर सकते हो वापस पीछे 30 साल जाने के लिए? और मैं यकीन के साथ कह सकता हूँ कि हर इंसान तैयार हो जाएगा वापस इसी मोमेंट में आने के लिए, क्योंकि पैसे तो आप फिर से कमा सकते हो। इसका मतलब जो सबसे ज़्यादा कीमती चीज़ है, दैट इज़ नॉट योर मनी, इट्स योर प्रेजेंट टाइम। सो enjoy your life and live every moment guys, because एक बार जो ये वक्त बीता ये वापस नहीं आएगा।